हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है टेक ईजे में। और आज मैं अनबॉक्स करने जा रहा हूँ राइज ऑफ द टॉम राइडर, जो कि PS4 का गेम है और मैंने इसे कल ही अमेजोन से मंगाया है। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। इसका सील पहले खोल देते हैं। इसका सील खोल देने के बाद यहाँ पर राइज ऑफ द टॉम राइडर 20 ईयर सेलिब्रेशन का डिस्क मिल रहा हमें, और ये 8 बुक है इसके साथ में। और ये मिनिमम 25 GB का गेम है और ये PS4 में सपोर्टेड है। और ये इसमें PS Vita रिमोट सपोर्टेड है, प्ले कर सकते हैं। और ये एक्शन और एडवेंचरस गेम है और 1 प्लेयर सिंगल प्लेयर गेम है, जो कि PS4 में खेला जाता है। चलिए इसको निकालते हैं। इसमें लिखा हुआ लारा क्राफ्ट टॉम राइडर 20 ईयर ऑफ एन आइकन। ये है स्टील बुक इसका, लारा क्रॉफ्ट का। यहाँ पर कुछ पेपर वर्क है और यहाँ पे आर्ट है लारा क्रॉफ्ट का गेम का। और ये एनिमेशन आर्ट है और ये आर्ट वर्क बाय जेफ यहाँ पे नाम है, जो जिसने आर्ट ये क्रिएट किया है। बस ये कुछ हमें आर्ट्स मिल जाते हैं इसमें, और बस यही है इसमें। और यह है लारा क्रॉफ्ट टॉम राइडर। यहाँ पे द कंप्लीट फर्स्ट सीजन है इसका, हिटमैन का ट्रेलर का पोस्टर है। लारा क्रॉफ्ट टॉम राइडर का डिस्क है, ब्लूरे डिस्क, डॉल्बी डिजिटल, DTS डिजिटल सराउंड है। और ये गेम को स्क्वायर एनिक्स बनाता है और ये PS4 में है और पेजी रेटिंग 80 है। तो इस डिस्क में इसमें आपको बस यही सारे कंटेंट मिलते हैं और यही है लारा राइज ऑफ द टॉम राइडर। तो फ्रेंड, इसकी प्राइस की बात करते हैं। ये आपको अमेजोन में मिल जाएगा 2469 में, जो कि 2469 रुपया है। उसमें आपको ये गेम मिल जाएगा। और आपको वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।